दिवाली के मौके पर शॉपिंग तो तुम जरूर कर रहे होंगे, तो हर कोई चाहता साढ़े घर जिहड़ी भी चीज़ आए वो यूनीक आए। एक अजिही यूनीक जगह पर असं खड़े हैं जिथों की थोड़ा जोड़ा भी समान मिलेगा वो आदि थोड़े यादगार रहेगा तो नाले यूनीक रहेगा। तुम मेरे पिछे देख सकते हो ये जोड़ा भी समान इतने पिया है, ये सारा खास है। खास इसलिए है क्योंकि यह बन के आया एक स्पैशल जगह तो स्पैशल लोगों ने इसनों तैयार किया। ये स्पैशल जगह है जिहड़ी चंडीगढ़ की जेल है और जिहड़े स्पैशल लोग ने उत्थों के कैदी ने जिन्हां नूं सुधार करन दे लई उत्थे रख्या जांदा है ते सुधार घर भी इस करके जेल नूं कहा जांदा है। इत्थे जिन्ने भी समान तुसीं देख रहे हो सारा दा सारा उन्हां कैदियां दे वल्लों उत्थे बनाया गया है जो कि अंदर रह के सज़ा कट रहे ने, नाल ही नाल अपना जीवन सुधार करन दे लई अजिहियां जिहड़ियां चीज़ां ने उह बना रहे ने। बहुत सारे लोग भी इत्थे खरीदारी दे लई पहुंचे ने कि कुछ इस स्टोर दे विच मिल रहा है। सानूं देखण नूं तां बहुत सारी चीज़ां मिलियां, लालटेन ने, यह कैंडल्स ने, इस तों अलावा लक्कड़ दा समान है, फर्नीचर है, गमले ने, पॉट ने, ते सामने खाली काउंटर भी विखाई दे रहा। किस चीज़ का काउंटर से है ये भी जरूर गल करांगे। तो साडे नाल मौजूद ने जो कि इस शॉप नू संभाल रहे ने, सर की नाम है तुहाडा ते की कुछ मिलेगा सानू इस शॉप च? दीप सिंह है जी। हाँ जी, तो मैं स्वीट्स बर्फी, मिल्क केक, बेसन बर्फी है जी, होर स्वीट्स ने, सारे स्वीट्स ने, और कैंडल, लकड़ा समान, चेयर वगैरह हो गया, ट्रे है जी, कैंडल स्टैंड है जी, स्टोन पेंट किए हुए जी, साढ़े तो जेल कैदियां ने जी, सब पेंट किया हुआ जी, गमले पेंट किए हुए ने सारे जी, सब जेल च ही होया हुआ है। साढ़े कपड़े है जी, जो टेलर ने साढ़े जेल चे कैदी भी वो उन्होंने सिलाई की हुई है, कुर्ते बनाए हुए। ਕਿਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਹੈਗਾ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਲਗਾਇਆ ਜਾਣਾ? ਇਹ ਬਾਈ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਆ, ਕਾਫੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਸ਼ੋਰੂਮ ਖੁੱਲਣ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਇਹਨੂੰ, ਜਦ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਸਪੈਸ਼ਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਦੀਵਾਲੀ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਈਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਰਿਲੇਟਡ ਤਾਂ ਆਣਗੀਆਂ ਜੀ, ਦੀਵਾਲੀ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਤਾਂ ਰਿਲੇਟਡ ਜ਼ਰੂਰ ਆਣਗੀਆਂ ਜੀ। ਤਿਆਰ ਸਮਾਨ ਹੋਇਆ ਦੀਵਾਲੀ ਤੇ, ਦੀਵਾਲੀ ਰਿਲੇਟਡ ਸਮਾਨ ਤਿਆਰ ਹਰ ਸਾਲ ਆਉਂਦਾ ਜੀ। ਤੇ ਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਪ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਅੱਧੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾਲੀ, ਕੀ ਇਹ ਸਮਾਨ ਵਿਕ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ? ਆਰਡਰ ਹੀ ਇੰਨੇ ਆ ਜੀ, ਸਵੀਟਸ ਤੇ ਆਰਡਰ ਹੀ ਇੰਨੇ ਆ ਜੀ, ਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਸੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਆਰਡਰ ਇੰਨੇ ਆ ਜੀ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਨੈਕਸਟ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਨ ਨਾਲ ਦੀਆਂ ਸੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਆਰਡਰ ਹੀ ਇੰਨੇ ਆ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣ ਫਿਰ ਤੋਂ ਆਵਾਂਗੀ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਕਸਟਮਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਸਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ, ਕੀ ਕੁਝ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ? ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਮਧੂਸੂਦਨ ਸ਼ਰਮਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਇਆ ਜੀ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈ ਸੈਕਟਰ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਜੇਲ ਇਨਮੇਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਜਰਾ ਦੇਖੋ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮਿਠਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ 8-10 ਡੱਬੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਸੋ ਦੈਟ ਅਸੀਂ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਕਰ ਸਕੀਏ ਆਪਣੇ ਆਸ ਪੜੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਟੇਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਮਿਠਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹ ਬੇਸਨ ਦੀ ਮਿਠਾਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਟੇਸਟ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਖੋਏ ਦੀ, ਖੋਏ ਬਰਫੀ ਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਟੇਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਇਟ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਟੇਸਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਕਲੇਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਦੇਸੀ ਘੀ ਦੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਖਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਵਾਕਈ ਅਸਲੀ ਦੇਸੀ ਘੀ ਦੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਵੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਿੰਸ ਇਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਕੀ ਉੱਥੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਲੇਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਦੇਸੀ ਘੀ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੇਸੀ ਘੀ ਦੀ ਹੀ ਹੋਏਗੀ, ਉੱਥੇ ਗਲਤ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ ਅੱਛਾ ਹੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਰੇਟਸ ਦੀ, ਕਿ ਰੇਟਸ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਰੇਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਦੇਸੀ ਘੀ ਦੀ ਮਿਠਾਈ ਇਹ 270 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ 10 ਡੱਬੇ ਬੁੱਕ ਕਰਾਤੇ ਨੇ ਆਪਣੇ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ 5 ਵਜੇ ਆਉਣ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਵਿਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਐਡਵਾਂਸ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਓ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਐਡਵਾਂਸ ਬੁੱਕ ਕਰ ਲਓ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਕਿ 270 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਦੀ ਮਿਠਾਈ ਕਿਹੜੀ ਮਿਲਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਮਿੱਠੀ ਮਿਲਦੀ ਹੋਏਗੀ, ਉੱਥੇ ਛੈਣਾ ਮੁਰਗੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਵੀ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੀ ਮਿਠਾਈ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੇਖੀਏ, ਫਰਨੀਚਰ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਈਵਨ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਛ ਕੱਪੜੇ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੋਟਸ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮੈਨੂੰ। ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਰਨੀਚਰ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣਾ ਜੇਲ ਇਨਮੇਟਸ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਔਰ ਇਟਸ ਗੁੱਡ ਕਿ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਭਰਾ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਚਲੋ ਕੁਛ ਕੰਮ 'ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬਜਾਏ ਕਿ ਆਪਣਾ ਵਿਹਲੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਣ 'ਤੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੇ ਜਦੋਂ ਕਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰ ਸਕਣਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ,
लोग ने उन्होंने भी अभी थोड़ी गलबात करा रहे हैं, पर एक बार फिर तो मैं तुम्हें दिखा दा जो पोट्स है घर के सजावट के तौर पर यूज कर सकते हो। प्राइस ने जो इतने रखे हुए ने 100 रुपए के पोट पहन के, इस तो अलावा ये है ये शो पीस ने तुम देख सकते हो, तो इन्होंने भी रेट्स ने जोड़े इतने मैनशन ने कुछ खास थोनू सारिया स्टॉल दिख रही ने खाली जरूर दिख रही हो क्योंकि पहला तो ही ये जड़िया चीज़ा ने यह विक चुकिया ने। तुसी जल्दी तो जल्दी इतने पहुँच के अगर दिवाली दे ले कुछ खरीदना चाहते हो तो इतने जरूर देख सकते हो। तो जी देखो कुर्ता जरा है वह कलर तो चलो अपने पसंद हरेक की अपनी अपनी होंगी है, इवन कपड़ा भी जरा बनया ना दैट इज़ वेरी सॉफ्ट प्योर कॉटन लग रहा मैनू और बड़ा ही चीप है वा और कोई इन्ना कॉस्टली भी नहीं लग रहा मैनू, बट बहुत अच्छा जी अगर कर रहे हैं मुंडे काम कर रहे हैं तो अच्छी गल है। यह देखो 100 रुपीज़ जो दस रहे हैं भाई साहब कितना कलरफुल हैगा वै, तो मेरे ख्याल से लोगों को इतने आके जरूर परचेज करना चाहिए, यहाँ इन्हों मोटीवेशन मिलता है जो भी जिन्हें जिन भी इतने कई लोग मौजूद ने उन्होंने तो भी जानना चाहेंगे। मैम तुम भी कुछ देखे तो कुछ पसंद आया? नहीं देखिए बहुत कुछ है पर पसंद तो हाले आया नहीं, कर रहे हैं। हाँ जी देखो लगे इन्होंने उपराला जिस तरह कैदी ने अंदर जिंदगी बिताते हैं सुधार के लिए उन्होंने इस तरीके काम लाया जाता है, बहुत वधिया बहुत वधिया। हाँ जी बहुत वधिया। दोबारा तो मैं चाहवांगी सर सानू होर थोड़ा जा दिखाओ, असं अंदर पेंटिंग्स वगैरह भी देखिया, असं फर्नीचर भी देखिया कि कुछ खास इतने हैगा तो किस तरीके बनया? देखो जी गमले बने हुए जी पेंट किए हुए जी, चेयर है जी सारी मतलब बहुत देखो अच्छी तरीके बनाई हुई है, बहुत फिनिशिंग देखो इन्हां दी बहुत वधिया जी। ते एक सर असीं पिछे आप फोटोज भी इत्थे देख पा रहे हां, ते तुसीं सानूं इन्हां बारे भी दसो कि ये किन्हां दियां ने ते इत्थे क्यों लगाईआं गईआं ने? कहती ने उत्थे जो जेल खाना तैयार करदे ने जी उह खाना तैयार करदिआं दी फोटो लगियां होईआं ने, इह लग देखो इह बिल्डिंग दा काम हो रिहा जी, ये फर्नीचर का तैयार होंगे जी, फर्नीचर तैयार होंगे टेबल तैयार होंगे फर्नीचर का काम कर रहे जी, ये अपने किचन च समोसा बन रहा जी उत्थे उहदी फोटो है जी, ये जो होली दे कलर बनते हैं जी कलर बना रहे हैं जी, नैक्सट देखो जी मठियां बन रही जो उ साड़ी रसोई है उसे मठियां बन रही जी, ठीक जी ये टेलरिंग का काम कर रहे जी उत्थे जो जेल से टेलर का साडा बैरक है उसे टेलर का काम हो रहा है जी, सब उत्थे उन्हां दी फोटो लगी हुई है जी। सर डिमांड की गल करा पर उस तो पहला मैंने एक वॉल दिखाई दे रही है बहुत ज्यादा इतने पेंटिंग्स नाल सारी वॉल भरी हुई है, तो इन्हों का की प्राइस है? तो अलग अलग प्राइस लिखे हुए जी, जो रेट प्राइस लिखे हुआ जी जिदा दो जो पेंटिंग है अलग अलग प्राइस लिखे हुआ जी उपर प्रशासनिक प्राइज उन्होंने सिलेक्ट कर रहे हैं प्राइज जो भी देख के मार्केट ना जो इतों सेल होंगी है सेल साड़ी जी जेल च जाती होएगी कैदियाँ जो पता लगता कि उन्होंने जी काम किया जा रहा उसकी इन्नी डिमांड आ रही है उन्होंने चेहर की खुशी मैं जानना चाहवागी किस तरह के तुहाडे नाल अपने सांझे करते दिल दी गल्लां? बिल्कुल उन्होंने खुशी होंगी है उन्होंने जो सरकार वालों मेहनताना दिता जाता वो उन्होंने मिलता हर महीने जी बिल्कुल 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 मेहनत सरकार वालों मंजूर होंगे ना गवर्नमेंट वालों उन्होंने मेहनताना दिता जाता है उन्होंने जो भी उन्होंने मेहनत सरकार वालों मंजूर है उन्होंने हर महीने उन्होंने मेहनताना दिता जाता उन्होंने। ये सन साडे नाल नसीब सिंह जी जिन्होंने सानू जानकारी दी इतों बारे कि जिहड़ा ये स्टोर हैगा खास तौर पर सृजन इसका नाम रख्या गया है कैदियों के वलों जो कि जेल के हुण सुधार दे लई काम कर रहे हैं अपने आप को सुधार रहे हैं अपना जिहड़ा जीवन है वह सुधारना चाहते हैं, तो जिहड़े चीज़ों उन्हां दा इंट्रस्ट है उहदे विच ही काम किया जा रहा है, वख वख प्रोफेशन ने जिहड़े वह अपनाए जा रहे हैं कोई खाना बना रहा है तो कोई सिलाई कर रहा है तो कोई पेंटिंग कर रहा है तो कोई मिठाई बना रहा है, तो इस तरीके सारे जने जिहड़े अपनी जिंदगी दे विच एक नवा जिहड़ा चैप्टर हैगा वह लिख रहे हैं ताकि जो वह जेल कट के वापस बाहर आउण तो उन्होंने इस समाज दे विच रहण च कोई होर दिक्कत परेशानी ना होवे तो चंगे तरीके दे नाल वह दोबारा तो अपनी जिहड़ी जिंदगी है वह शुरू कर सकन। तो इत्थे तुसीं देखिया होणा कि सारी चीज़ां दी जिहड़ी डिमांड है वह बहुत ज़्यादा है खास तौर पर मिठाई की, इस करके जे तुहानू मिठाई चाहिए है तो इत्थे आके पहला ऑर्डर बुक करवाना पएगा उस हिसाब नाल सारी तुहानू मिलेगी, नहीं तो साडी तरह जिवें असीं खाली काउंटर देखे तुहानू भी खाली काउंटर देख के ही जाना पवेगा, तो बाकी होर भी बहुत सारिया चीज़ां ने जो कि बहुत जेन्युइन प्राइस दे विच ने बहुत अफोर्डेबल प्राइस दे विच ने तुसीं आके वो चीज़ां भी इत्थों खरीद सकते हो। वीडियो जर्नलिस्ट उमा यादव दे नाल दैनिक सवेरा दे लई चंडीगढ़ तो हरसिमरत।
बाबा यामीन बंगाली गोल्ड मेडलिस्ट तुहाडे शहर च पहली बार अद्भुत शक्ति चमत्कार वेखो। देश विदेश बैठे सानू व्हाट्सएप ते भी कॉल कर सकते ने। घर बैठे 11 मिनटां च 101% गारंटी नाल समाधान। वशीकरण ते मुठकरनी दे माहिर सब तो पहला काम करन दा वादा। नौकरी प्रमोशन कारोबार च परेशानी घर च झगड़ा बरकत औलाद कहने तो बार होना कोर्ट केस तलाक प्रॉपर्टी डिस्प्यूट गुप्त रोग पुराना दर्द पति पत्नी चंदबन जादू टोना मनमोड़ी वशीकरण करवाना जा तुड़वाना सौतन दुश्मन तो छुटकारा सदा ले रुस्से नु मनाना प्यार मोहब्बत बाबा यामीन बंगाली 96435032321।